घने बादलों में छिपा एक ऐसा शहर जिसे पूरे इंडिया का पावर हाउस कहते हैं। जी हाँ, वही शहर जहाँ हम बचपन से अपने सपनों को सजाया करते थे। यह शहर अपने आप में ही एक खूबसूरती सजोता है। बचपन में पापा के साथ हमें शहर घूमने का बड़ा मन करता था। थोड़ा और बड़े हुए तो अपने दोस्तों के साथ साइकिल से इस शहर के गलियों और चौराहों को अपने आंखों में एक स्कूल बुक की तरह भर लिया, मानो ये शहर मेरे लिए एक कहानी है। मिले तुम, मिल गया जहां, मिले तुम, मिल गया जहां। ये दूरियां। हमारी प्लानिंग सोनभद्र डायरीज को शूट करने का काफी टाइम से था और काफी टाइम से हम नमन के साथ प्लान कर रहे थे। तो अभी धूप तो काफी है, अभी पहले चलते हैं फटाफट लोकेशन की तरफ क्योंकि काफी लेट हो चुका है। आज डिले हुआ था हमारी टीम की वजह से। वी कैन गो दैट। Found our place on the branch of an old gum tree. अचानक से एक बार प्लान बना कि हम लोग के लिए मौसम कौन सा बेटर होगा, कैसे शूट करेंगे और कहाँ जाएंगे। प्रॉपर हम लोगों ने डायरी में नोट करा और अच्छे से प्रॉपर हम लोगों ने प्लान करा कि ये लोकेशन शूट करेंगे। बट एट द एंड क्या हुआ कि वहाँ जाने के बाद पता चल रहा है कि हम लोगों का कुछ भी प्लान नहीं है। And birds would sing on the banks of a narrow stream. These memories will stay. तो भाई देखो अभी क्या सीन है कि हम लोग अभी कुछ गांव में धान की रोपाई हो रही है, ठीक है, गड़नी बोलते हैं उसको। तो उसका बीरोल लेने के बाद अभी का प्लान क्या है कि चलेंगे बिना रुके चलना वाटरफॉल्स। अपनी पहली डेस्टिनेशन पर आज की। और मैप कौन देख रहा था भाई, देख लिया? मिल गया रास्ता? चलिए ऑल सेट। भाई लेट है हम लोग और फिर भी बार बार ऐसी लोकेशंस दिख जा रही है कि रुक जा रहे हैं। लाइक अभी हमने यहाँ पर शॉट्स लिए हैं और क्या व्यू है, क्या प्यारा व्यू है। यहाँ से नीचे रास्ता जा रहा है। In the air and sand on our feet. We felt the sun as it burned upon our skin. These memories will stay with me. तो जब मैं राहुल भाई से पहली बार मिला था तो मैंने अपना इंटरेस्ट बताया उन्हें और उनका काम हमने देखा, मेरा काम उन्होंने देखा। तो सबसे पहली लाइन जो थी उन्होंने मुझसे कहा था कि हम दोनों का जॉनर सेम, हम दोनों का काम करने का तरीका सेम। और उसी टाइम राहुल भाई ने मुझसे बोला था कि क्यों नहीं हम अपना सोनभद्र शूट करते हैं, जो कि उनका होम टाउन है ऑब्वियसली। तो हमने शूट करना स्टार्ट किया कुछ दिन पहले। उन्होंने जैसा मुझे बताया था कि मॉनसून में सोनभद्र बहुत प्यारा लगता है और अभी मैं एक्सपीरियंस करके आया हूँ वो चीज़ और सच में मुझे बहुत मज़ा आया है while shooting in सोनभद्र।
पांडे जी ने सोनभद्रा के लिए जब से होश संभाला है, थकान क्यों नहीं हो रहा है उनको। अरे प्राकृतिक सुंदरता ही तो उनको खींच लाई है। मिलो दूर से इन घने जंगलों में, जहां अपने मंजिल की तलाश में 6 दोस्तों के साथ रास्तों को नाप रहे हैं। बिकॉज ऑफ हम लोग अपने बजट से ओवर चल रहे थे, क्योंकि हम लोगों के पास बजट नहीं था कोई शूट करने का और इन्वेस्ट करने का, प्रॉपर ट्रैवल करने का, ये सारी चीज़ें। हम लोग नॉर्मल बाइक्स लेकर के जा रहे थे घर से शूट करने के लिए। तो जब हम लोगों ने शूट करना स्टार्ट किया तो हम लोगों का एक अलग ही एक्सपीरियंस रहा है कि हम लोगों का कोई चीज़ प्लान नहीं रहता है। हम लोगों ने ये सोचा प्लीज़। और उसके बाद फिर हम लोग जब बाइक लेकर घर से निकले तो क्या सीन है कि वहाँ पे ये सीन हो रहा है कि रास्ता कहाँ है, कैसे है, क्योंकि हम लोग सोनभद्र के लोकल रहने वाले, हम लोगों को ये भी नहीं पता है कि हम लोग कैसे कहाँ पे जाएंगे। हाँ, मुझे पता है कि हम लोग सोनभद्र के लोकल हैं, लेकिन उसके बाद भी समझ में आना चाहिए कि हम लोग वो लोकेशंस एक्सप्लोर नहीं कर पाए जो वहाँ पे है आज भी। इंदौर तक लंबे रास्तों को देखकर हम लोग को ऐसा लग रहा था कि ये रास्ता कभी खत्म नहीं होगा, क्योंकि सोनभद्र के जंगलों में आए हैं आप, तो आपको अपनी मंजिल को खुद से ढूंढना पड़ेगा। फिर क्या, 6 दोस्त 2 बाइक पर बैठकर 25 किलो का कैमरे का बैग लिए निकल पड़ते हैं अपने मंजिल की ओर। Far away, you stay with me the same. चलते रहो। अरे राइट। अब भाई यार जो रास्ता कंफ्यूज हो गए हैं, यहाँ पे 2 रास्ते दिख रहे हैं। मछली किधर से जाना पड़ेगा? दिखाई दे रहा है, उसी के रास्ते से आगे तक। बताओ आप लोग धीरे पीछे आगे, वहाँ से वाला जो है ना मोंगम, किधर से? ये भी रास्ता चला जाएगा ना, ये वाला? हाँ यही कौन सा सही पड़ेगा रास्ता है? मच्छेंद्रनाथ कुछ समझ में नहीं आ रहा है गाइस, हो क्या रहा है। ये लोग यहाँ के हैं और इन्हें लोग को रास्ता नहीं पता। क्या करो, हर चीज़ एक पॉइंट होती है। भाई समझ नहीं आ रहा है कहाँ जा रहे हैं, कब से चले जा रहे हैं, कहीं तो पहुँच नहीं रहे हैं। गूगल मैप भी राइट डायरेक्शन नहीं दे रहा है। गूगल मैप गया बाहर में, आप लोग सोनभद्र के हैं, आप लोग को क्यों नहीं पता? हम लोग का जो 3 दिन का प्लान था, बहुत पहले एक्साइटेड थे कि हाँ यहाँ जाएंगे, बहुत सारा एंजॉय करेंगे और जहाँ पहले कभी गए नहीं थे वहाँ तक हम लोग जाएंगे और अच्छी जगह घूमेंगे। और फर्स्ट डे जब हम लोग गए थे तो कितना मजा आया था, और रास्ता भी हम लोग भटक गए थे। टेढ़ा मेढ़ा ऐसा रास्ता ही है कि भटक जाते, आगे लोकेशन ही नहीं पता। मैप से लोकेशन देख रहे तो मैप वाला घुमा कर बता रहा है। बेपरवाह बंजारा बिन सोचे बस चल पड़े, नाचती है जिंदगी हर पल ताता थैया, बेफिक्र जो निकले तो घूमेगा ये पहिया। बंजारा सोचे ना अपनी धुन में बस चल पड़े, आसमां में एक तारा है दुआली है खड़ा, एक बार देख ले तो टूट जाएगा रे। हे यो बंजारा दिल दमारा है यो बंजारा रे, हे यो बंजारा दिल दमारा बेपरवाह चलता रहे। चढ़ाई चढ़ना है क्योंकि काफ़ी नीचे से आ रहे हैं हम लोग, पैदल चलना पड़ रहा है क्योंकि बाइक के लिए ये रास्ता जो है काफ़ी ख़राब सा दिख रहा है, क्योंकि इस पे बाइक पे 2 लोग जा नहीं पाएंगे। काफ़ी सांसें फूल रही हैं और लोग ऊपर आ गए और इन लोगों को ऑलरेडी मैंने ऊपर पहुंचा दिया था। कभी कभी उड़ने से सभी बंजारों
फाइनली अब लग रहा है कि हम लोग पहुंचने वाले हैं, बिकॉज हम लोगों का रूट वो राइट में दिख गया है। गलती सही लेकिन सही जगह पे पहुंच गए बहुत जल्दी हम लोग टाइम के साथ। हे यो बंजारा रे, हे यो बंजारा, दिल दमारा बेपरवाह चलते रहे। हे यो बंजारा, दिल दमारा, हे यो बंजारा रे, हे यो बंजारा, दिल दमारा बेपरवाह चलते रहे। बजे हम लोग शूट करने के लिए, ट्रेवल करने के लिए निकल रहे हैं, क्योंकि हम लोग का जो डेस्टिनेशन पॉइंट था वो था मच्छिंद्रनाथ टेम्पल, जो कि पूरे 7-8 पहाड़ियों को क्रॉस करने के बाद वो मच्छिंद्रनाथ टेम्पल पड़ता था। और हम लोगों को जाना था ऑफ रोडिंग करके बाइक से, क्योंकि रास्ता बीच बीच में बहुत खराब था, बहुत ही जिसको ऑफ रोडिंग करके जाना था। हम लोग की बाइक भी को सुपर बाइक्स नहीं थी, जिसकी वजह से हम लोग अच्छे से नॉर्मली एकदम निकल जाएंगे टोटली। अब आगे जब हम लोग मच्छिंद्रनाथ पहुंचे तो वहां जाने के बाद भी हम लोगों ने एक्सप्लोर करने के लिए जो सोचा था वो तो था, बट जो सोचा भी था, जो उससे ज्यादा एक्सपेक्टेशन करके रखा था हम लोगों ने, वो नहीं हुआ। मैंने वाटरफॉल चक्कर में गया हुआ था वहां पे, बट वहां उस तरह की चीजें नहीं दिखी। तो वहां पे दिखा सिर्फ भगवान महादेव मच्छिंद्रनाथ जी का टेम्पल और कुछ हिस्टोरिकल ऐसा रहस्यमयी रास्ता जिसमें से पानी आता था। एक बड़ा सा, मतलब समझ लीजिए कि एक बहुत बड़ा चट्टान और उन चट्टानों के नीचे से पानी निकल रहा है। आपको कोई उस रास्ता उस पानी का पता नहीं चल रहा कि कहाँ से पानी आ रहा है। ओवरऑल एक्सपीरियंस मेरा ऐसा था कि मैं पहाड़ों पर तो गया था, पर ऐसी जगह पर जाना जो कि हमारे रीजन में हो, हमारे एरिया में हो। All hands hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die. विजयगढ़ किला एक ऐसा किला जहाँ पे चंद्रकांता से जुड़ी कुछ कहानियां हैं काफी, क्योंकि बहुत ही बड़ा पहाड़ है, उसके ऊपर किला बसा हुआ है। और राजाओं ने इसलिए बनवाया था उस किला को क्योंकि युद्ध करने में उनको आसानी होती थी। कुछ ऐसी कहानियों को भी समेट रखा है सोनभद्रा ने, जिसे पूरा भारत जानता है। चंद्रकांता की प्रेम कहानी से जुड़ा ये रहस्यमयी किला, जो आज भी चंद्रकांता और वीरेंद्र सिंह के प्रेम कहानी का प्रतीक है। विशाल पहाड़ी के ऊपर बसा ये किला ऐसा प्रतीत होता है जैसे अभी गरज उठेगा। देखिते सोनार नागर गो फिर हम लोगों का प्लान बना कि हम लोग चलते हैं धंतरोल डैम, धंतरोल डैम से फिर रिटर्न घर चले जाएंगे, फिर दूसरे दिन फिर कुछ और एक्सप्लोर करेंगे।
तो अभी आ चुके हम लोग धंधरौल डैम और अभी हम लोगों को करना है यहाँ पे थोड़ा सा कुछ वाटरफॉल का शूट। ऐसे प्लेस पे आना मतलब काफ़ी डिफिकल्ट होगा, क्योंकि जब तक आपको इन सब जगहों पे नॉलेज नहीं है तो आप नहीं आ सकते। और मैं भी वाकई बहुत नॉर्मल से क्लॉथ्स में हूँ, एक टी शर्ट है और एक लोअर है, एक स्लीपर। यहाँ हमारा प्लान है नहाने का। और ओ भाई काफी अच्छा दिख रहा है। अभी वेट रिवील करेंगे अभी आराम से। और पक्का आया ना आए भाईजान। जब धंधरौल डैम का पानी 12 फट के खोल देते हैं तब वहाँ पे तबाही का मंजर होता है। तब जा करके वहाँ पे सब कुछ एकदम ऐसा लगता है जैसे क्या हो गया, और वहाँ का पूरा एरिया भर जाता है पानी से। तो अभी जो आप देख रहे हैं ये डैम है और इसे ही हम लोग कहते हैं धंधरौल डैम। और इस डैम को अंग्रेजों ने काफ़ी टाइम पहले बनवाया था और ये काफ़ी ओल्डेस्ट डैम है। और जब यहाँ के पानी खुलते हैं, मतलब इसके सारे फटके खुलते हैं, तो पूरी तबाही और पूरा तबाही से भरा मंजर होता है। ये सामने देख सकते हैं, जो आपको लोकेशन दिख रहा है सामने, ये पूरा मतलब लगता है जैसे कि बवंडर आ चुका है। सो दिस इज़ द प्लेस। आइए ड्रोन शॉट से आपको एक्सप्लोर कराते हैं इस चीज़ को। ये 6 दोस्तों की टोली में इतना एनर्जी है, मानो पूरा भारत का चक्कर लगाने को तैयार बैठे हैं। बिना थके सुबह से अभी तक जंगल और पहाड़ों का चक्कर लगा रहे हैं। सुबह से शाम हो चुका है, फिर भी हार नहीं माना किसी ने। हमको ये बताइए, अगर इधर कोई मगरमच्छ दिखा तो वही होगा जो 80 वाला सीन था। 80 वाले पे तो सब चले जाके देख रहे थे मगरमच्छ को एकदम पास से। तो फर्क नहीं पड़ता है बनारसियों को। लेकिन बाबा ये मगरमच्छ आया, शेर आया, तेंदुआ भी तो आया था बनारस में, कहीं कर पाया। देखो कर तो इधर भी आ जाएगा। शेरे सोनभद्र क्यों कहा जाता है? शेरे सोनभद्र क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो सब हम लोग से डर के रहते हैं। You're glowing, you color and fracture the light. You can't help but shine. And I know that you carry the world on your back, but look at you tonight. The lights, your face, your eyes, exploding like fireworks in the sky. Sapphire, touching on your body while you're pushing on me. Don't you in the party? I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy, body, touching on your body while you're pushing on me. Don't you in the party? I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy, body. Look what we found. Karma reached out into our hearts and pulled us to our feet now. You know the truth is, we could disappear anywhere as long as I got you. माने अगर मेरा मानना है कि सोनभद्र 1 या 2 दिन या 3 दिन का काम नहीं घूमना। सोनभद्र को घूमने का कम से कम नहीं तो आप कम से कम 15 से 20 दिन का अगर समय लेकर आइए, तब अच्छे से एक्सप्लोर कर पाएंगे। क्योंकि हम लोग खुद वहाँ के रहने वाले, हम लोगों को खुद नहीं पता कि ऐसे ऐसी चीजें कहाँ पे कैसे है। जेन्युइनली मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैं उत्तराखंड में जाकर वो चीजें एक्सपीरियंस नहीं कर पाया जो कि मैं सोनभद्र में किया। We found our place on the branch of an old gum tree.
सो दिस इज ऑल फ्रॉम आवर साइड, दिस इज ऑल फ्रॉम लाइफ एंड लेयर्स। ऐसे ही वीडियोस के लिए फॉलो करिए राहुल पांडे फ्रॉम लाइफ एंड लेयर्स, और वीडियो मिलते हैं किसी ऐसी ही वीडियो के साथ। और वीडियो का कोई भी सेगमेंट अगर आपको पसंद आया तो उसको जरूर इंस्टाग्राम पे स्टोरी लगा करके मेंशन जरूर कमेंट करके करिएगा। बता सकते हैं आप, आपको क्या अच्छा लगा है, और अगर आप एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं और जाने वाले हैं तो एक बार हमें आप हमारे इंस्टाग्राम पर मैसेज करके सारी चीजें पूछ सकते हैं। और साथ में भी कोलैबोरेशन कर सकते हैं, कोई दिक्कत So that's all for this video.